हेलो दोस्तों, क्या आप खांसी से परेशान हैं? तो यहाँ है समाधान। ओरा अतुरस कफ सिरप। ये आयुर्वेदिक फॉर्मूला 14 पावरफुल जड़ी बूटियों से बनी, जैसे तुलसी, मुलेठी, हनी। इससे हर तरह की खांसी और जुकाम से निजात मिलता है। गला और सांस की नलियों को राहत और इम्यूनिटी को बढ़ावा मिलता है। तो अभी ट्राई करें ओरा अतुरस कफ सिरप और खांसी को कहें अलविदा।